Warm greetings to all of you. Today, we have gathered here for a sound session on yoga practices of metabolic health, pranayama, and breathing exercises. Yoga is an exact science in the form of poetry when we measure the flow of neurotransmitters in our brain. So, in this wonderful session, I would like to welcome our Head of Department of Information Technology, Ms. Swati Nadkarni, ma'am, faculty sponsor ACM Saket, a woman of wisdom and knowledge. Ma'am, I request you to say a few words. Thank you, Dani, for the introduction. Good evening, everyone. It is indeed a very nice and warm evening, I would say, where we have our speaker, Dr. Shantanu sir, who has actually devoted his life to teach yoga practices, and we are here to listen directly from him. And I am very thankful to our management and Dr. Bhavesh Patel sir for giving us the opportunity to organize this session. On behalf of Shyamankar Kachi Engineering College IT Department and ACM Student Chapter, I warmly welcome Shantanu sir as well as all the participants for this wonderful session on yoga practices. And this topic itself is very much important for each and everyone, especially in this time of pandemic, where there is lot of stress around, where there is lot of diseases around, and we are here to overcome all that. And this is through our ancient practices which are there, that is pranayama and breathing. So if we are regularly doing the correct practices, then definitely we will be able to overcome this pandemic in a better way. So I will not take much of your time because we are all very eager to listen to Shantanu sir and enjoy it. And I would add only a line that after learning this, please do it regularly so that it will actually be benefited to you in the actual way. Thank you very much. Thank you, ma'am. Friends, you can plant a tree to celebrate a birthday, an anniversary, a promotion, or a business success. But I would say hugging a tree is the easiest yoga art to connect you with nature. And thus, to connect our souls with nature, we have a great person here, Dr. Shantanu Mishra. Sir has completed Bachelor's of Naturopathy and Yogic Sciences from Pandit Ravishankar Shukla University in 2008. After that, he has worked in Rajasthan and Uttarakhand for a few years, after which he worked as an assistant professor in Department of Yoga and Naturopathy in Banaras Hindu University for 5 years. And presently, he is working at Taramati Wellness and Yoga Institute, Bidada Sarvoday Trust in Kutch, as yoga and wellness consultant. We welcome you, sir. Thank you. Am I audible? Yes, sir. Picture is here, I hope. Video. If you can listen me, you just raise your hand. Okay, fine. So we are here, and Chintal, my Sheri ji is also here. I want to thank Chintal ji here because she was the guest here when she came to Bidada Sarvoday Trust, Taramati Wellness Center, and this was the place where he got initiated towards yoga, and properly she practiced the things, and even today she is practicing, I think, I hope. So today is Saturday, and there may be a mood of a holiday now,
relaxation. Am I right? People may think that from today, just weekend is going to happen now. Even if classes are going from home, work from home is going on. So the topic is breathing exercises for metabolic health. Breathing exercises for metabolic health. Chintalji, you can hear? Yes, sir. Okay. Actually, till the time I can't hear anyone saying yes or no, it doesn't give me confidence to speak on. Sir, you're able to hear? I want to see the faces of the people who are doing this. So better to open your videos because that will give me the idea whether the people are able to follow the things what I'm saying or not. So I request all the participants to turn on their cameras. I can see the face of Swati Nagkarni ji and Parmanand and Archana Nath and Dhyani. And Niharika Dedia. The names are very much similar to the people who live in Kutch. Am I right? Niharika Dedia? Yes, sir. Because we are usually people who are coming to us from Mumbai. They are maximum time they are natives of Kutch. So let me start now. Sir, we are also very lucky actually to have you because our college itself is a Kutchi minority, that is Shah and Ankar Kutchi Engineering College. So our students are also of that community. We have a large community coming from Kutch actually. And I hope class. So talking about metabolism now, what is metabolism? May I also speak sometimes in Hindi? Metabolism kise kehte hain? Metabolism को भारतीय सिस्टम में यौगिक सिस्टम में अगर हम समझने चले मेटाबॉलिज्म इज द जठर अग्नि द डाइजेस्टिव फायर द फायर विच बर्न्स व्हाट एवर फूड वी आर हैविंग जो भी हम खाते हैं उसको बर्न करना उसको ऑक्सीडेशन कर देना उसको यूज अप कर लेना तो जो भी हम खाएंगे उसको यूज जब करेगा हमारा शरीर हमारा बॉडी जब यूज करेगा तो उससे एटीपीज निकलेंगे एटीपी इज द फॉर्म ऑफ एनर्जी कैलोरीज निकलेंगी और उसको शरीर हमारे काम में लेगा कभी खाना पचाने के काम में लेगा तो कभी वियर एंड टीयर को ठीक करने के काम मिलेगा तो कभी चलने के काम मिलेगा तो कभी दौड़ने के काम मिलेगा या फिर कभी टाइपराइटिंग के ही काम
whatever energy we are using is coming from metabolism, what we are eating. It converts into glucose. If it is utilized, it will be converted into ATP. If it is not utilized, it will convert into fat, glycogen, and then get stored in your body here, there. अभी एक हाई वर्ड है, समस्या क्या खड़ी है सबके सामने, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, वजन बढ़ा जा रहा है, वेट इंक्रीज होना कोई बड़ी परेशानी की बात नहीं है। अफ्रीका में कुछ देश ऐसे हैं जहां पर कबीले का जो सरदार है वो अब उसके वजन के हिसाब से चुना जाता है, तो जितना मोटा होगा वही सरदार। लेकिन समस्या वहां खत्म नहीं हो जाती। आप मोटापे के शिकार हो, आपका वजन बढ़ा हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो मोटापा जाकर के, वो वजन, वो फैट जाके आपके हार्ट की छोटी छोटी पतली पतली पाइप्स में अगर जमना शुरू हो जाए तो प्रॉब्लम। ये जमता है जब, इसका इकट्ठा होना किस फॉर्म में होता है उसे कहते हैं कोलेस्टेरॉल, लिपिड्स। लिपिड्स जाकर के हमारे बॉडी के अंदर में जम सकते। लिपिड्स हिंदी में कहते हैं चिकनाई, चिकनाई इतना सामान, तेल, ऑयल। जब हम कभी बाजार में जाते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं, पनीर बटर मसाला खा लेते हैं, तो हाथों में चिकनाई लग जाती, चिपचिपा हो जाएगा, ऑयल हाथ में आता है। फिर वो ऑयल हटाने के लिए क्या करना पड़ता है? एक बाउल आता है जिसके अंदर नींबू रहता है और गर्म पानी, उसके अंदर हाथ डुबाइए और हाथ की चिकनाई गायब। कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए वही नींबू जो है, जो चिकनाई को काट के सब समाप्त कर देता है, वो नींबू आपके शरीर में जाने की। ऐसी छोटी छोटी चीजें हमारे शरीर में अगर पहुंचती रहें तो चिकनाई हटती रहे और आपके बॉडी में यहां वहां कहीं भी जमी नहीं। फिर भी लोग आपसे मिल सकते हैं, हमसे मिलते हैं, कहते हैं मैं दिन में 2-3 बार नींबू पानी पीता हूं, फिर भी जमा तो है हमारे शरीर। ऐसे में हमें कोशिश करनी होगी कि अपने अंदर की आग को ठीक से जलाएं, द जठर अग्नि को ठीक से जलाएं, जो इंटरनल फायर है उसको ठीक से जलने दिया। अब आप कहेंगे ये तो फिलॉसफी की बात हो गई कि अंदर कोई आग जल रही है। आग कहाँ जल रही है? आग जलती तो हमें तो बड़ी परेशानी हो जाती। तो आग जो है, जो अग्नि है, वो आपके शरीर के अंदर टेम्परेचर लेकर के आती। यू कैन फील द टेम्परेचर, आप महसूस करेंगे 98 डिग्री फारेनहाइट। वो 98 से नीचे आने लगे तो अग्नि कमजोर है, 98 के ऊपर जाए तो फीवर होने लगेगा। एक सही जगह पे उसको बन के रुका रहना चाहिए। तो हम लोग जान ही गए हैं कोरोना काल में कि फीवर कितनी जगह पे कहाँ पर होना चाहिए, हमारे शरीर का टेम्परेचर कहाँ होना चाहिए। वो टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए हमारे शरीर के अंदर ATP, कैलोरीज बर्निंग होती रहेगी। लोग कहते हैं ना हम फैट बर्न करने जा रहे हैं, कहाँ? जिमनेजियम। जिमनेजियम में जाएंगे तो फैट बर्न करेंगे और जिमनेजियम में जाकर के फाइनली हम एक्सरसाइजेस करते हैं ताकि हमारी श्वास तेज हो जाए। एक्सरसाइज, आप कार्डियोवास्कुलर दौड़ रहे होंगे तो आपकी सांस चलेगी कैसे? क्या मेरी लंबी सांस की आवाज सुनाई दे रही? यस सर। ये जो है श्वास, ये हमारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाती है। प्रॉपर ऑक्सीडेशन नहीं, ऑक्सीजनेशन। प्रॉपर ऑक्सीजनेशन होगा आपके शरीर के अंदर तो आग चलेगी। लेकिन हम लोग इतनी लंबी सांसें कहाँ लेते? पंजाब माने एक दिखाई दे रहे हैं भाई साहब, है ना? क्या इतनी लंबी सांस लेते हैं हम? yes, सर। हाँ, नॉर्मली तो नहीं लेते सर। इतनी लंबी सांस लेते हैं कि डॉक्टर के पास चले जाए, संतोष राठौर जी, इतनी लंबी सांस लेते हुए किसी डॉक्टर के यहाँ हम चले जाए
तो डॉक्टर लिख देंगे कार्ड पर डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, इसको सांस लेने के लिए कोशिश करनी पड़ रही है, श्वास लेने के लिए हमें कोशिश नहीं करनी होती, श्वास तो ऑटोमेटिकली चल रही होती। हम सो रहे होते तो आदेश देते हैं चलो सांस लेना स्टार्ट करो, कोई आदेश नहीं, श्वास अपने आप चल रही है। ब्रीदिंग इज एन ऑटोमेटिक प्रोसेस। जिसको ब्रीदिंग को रेगुलेट कौन करता है? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। हमारे शरीर में रेगुलेशन होता रहता है, जो बायोटेक्नोलॉजी के लोग हैं वो जानते हैं, जिन्होंने बायोलॉजी पढ़ा है कभी भी, इंजीनियरिंग वाले लोग क्यों बायोलॉजी पढ़े, लेकिन जिन्होंने पढ़ा होता है, नहीं भी पढ़ा है तो इतना जान लीजिए कि हमारे शरीर के अंदर में, हमारे बॉडी के अंदर में एक सिस्टम है जो रेगुलेट करता है पूरे एक्टिविटीज को, उसका नाम है सेंट्रल नर्वस सिस्टम। फाइन, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, हमें हाथ मोड़ना है फिर सीधा करना है, ये आदेश हमारा ब्रेन देता है और ये हो जाता है, ये हम कर लेते हैं, ऑटोमेटिकली चल रहा है, लेकिन हमको ये नहीं पता कि इस काम में कितने कितने जगह से आदेश पहुंचा और हाथ ने कोऑर्डिनेट करके मूवमेंट किया, लेकिन ये एक वॉलेंट्री एक्शन है, ये हम चाहेंगे हाथ सीधा करना और मोड़ना तभी हो सकता है, अदरवाइज नहीं होगा, लेकिन हम चाहें या न चाहें हमारी सांस अपने आप चल रही है, हम चाहें या न चाहें हमारा खाना अपने आप पच रहा है। आप खाना खाने के बाद इंतजार नहीं करते कि अब पचना शुरू कर जाओ, डाइजेशन प्रोसेस शुरू हो जाए, वो अपने आप शुरू हो जाएगा। और एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूं, बचपन में कभी कभी हम लोग टॉफी खा रहे होते थे और टॉफी गलती से गले तक पहुंच जाती थी, और फिर उसके बाद वो आप चाहते थे कि अभी टॉफी खत्म नहीं हुई थी, इसका इसको चूस रहे थे, अभी खत्म नहीं हुआ था, ये मुंह में आ जाए हमारे, इसको भी यूज करना था, लेकिन वो सरक करके गले से नीचे उतर जाती, आपका वो टॉफी का पैसा बेकार हो गया क्योंकि वो अंदर चला गया, उसको आप रोक नहीं पाए, क्यों? क्योंकि वो इनवॉलेंट्री अपने आप से ऑटोमेटिकली होता है। ये इनवॉलेंट्री चीजें जो है हमारे शरीर में, इनको रेगुलेट करने के लिए हमारे पास होता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम जो है हमारे शरीर के अंदर, इसका काम है जो ऑटोमेटिकली चलने वाले काम है इनको ठीक से चलाते हैं। ये बात समझ रहे हैं? क्लियर है? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के दो भाग हैं, एक है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और दूसरा है पैरासिंपैथेटिक। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का काम है हमारे शरीर में किसी भी युद्ध के लिए, किसी भी लड़ाई के लिए आपको तैयार करना, चाहे वो लड़ाई शरीर के बाहर हो या वो शरीर के अंदर हो। वायरस आएगा, बैक्टीरिया अंदर पहुंचेगा जो पैथोजेनेसिस क्रिएट कर सकता है, उससे लड़ने के लिए सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होगा तो आपको शरीर में झनझनाहट महसूस होनी शुरू। ज्यादा लंबा समय न लेते हुए सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का एक एक्टिविटी करते हैं तो आपको महसूस हो जाएगा, अपनी जगह पे जरा सीधे होके बैठ जाए, लंबी श्वास अंदर लीजिए, देखिए, और श्वास छोड़ दीजिए, जोर से खींचिए, मेरी आवाज आ रही है सांस अंदर खींचने की? अपना अपना जरा माइक्रोफोन चालू करके मुझे सुनाइए। आहिस्ता सांस भरिए, हो रहा है?
कितनी बार 2020 टाइप करना है 20 बार, अभी 5 हुआ संतोष राठौर साहब करिए। रोक दीजिए, याद रखिए ये करने की कला है, देखने की नहीं, इसको करना होगा। फाइन, तैयार? एक बार फिर से आंख बंद करिए और ध्यान लगा करके ऐसे सांस खींचिए कि दुनिया में ऑक्सीजन की कमी है, आपको अपने हिस्से की खींच लेगी। ठीक है, राइट। तो बैठिएगा, 20 बार किया तो बैठिएगा शांति से, नहीं किया तो फिर से करना, सांस ही तो है आपकी, सांस ही तो है, इसमें क्या थकना, जीवन भर सांसें लिया है। क्या जीवन ऐसा जो कहे भाई साहब सांसें लेते लेते थक गया मैं, तो रुकवा दूंगी ना कोई आपके पास, नहीं ना, पूरी सांस भरिए, लंग्स जिस काम के लिए का पूरा उपयोग करें। भगवान ने सेकेंड वेव कोरोना से हमको पार करा दिया है ना, शुक्रिया करिए भगवान का, खींचिए अंदर। आप बंद कीजिए और शांत, अगर ठीक से सांस खींची गई होगी तो आपके हाथ की उंगलियों में झंझनाहट महसूस होगी, ये संकेत है कि शरीर को इतने ऑक्सीजन की आदत नहीं, इतने ऑक्सीजन की जरूरत है हमारे शरीर, लेकिन आज पहली बार मिला है, अंदर के पुराने पुराने किराएदार हिल गए, बिल्कुल शांत होकर के इस आनंद को महसूस करें। This was oxygenation. Oxygen पर्याप्त जाने के लिए
लेकिन एक दो बार नहीं, थोड़ा और गहरा करना पड़ेगा। हमारे लंग्स जो है ना ये बिल्कुल फोम जैसे, फोम जिसका गद्दा बनाते हैं, मैट्रेसेस बनाते हैं, हमारे लंग्स वो फोम की तरह हैं और इनके अंदर आप जितना चाहें एयर को एब्जॉर्ब करा सकते हैं। हम इतना लंबा सांस भी लेते नहीं, इसलिए लंग्स अपनी पूरी कैपेसिटी से काम करते हैं। होगा क्या कि हमारे लंग्स का एक बहुत बड़ा हिस्सा नीचे ऊपर जो एक्सपैंड नहीं हो रहा है बार बार, वो यूज अप नहीं होता है। और यूज अप नहीं होगा तो उसमें पुरानी एयर रुकी रह जाएगी। पुरानी एयर जिसको मेडिकल भाषा में रेसिड्यूअल एयर, रेसिड्यू टूटा हुआ जिसको कोई टच ही नहीं, और वो रेसिड्यूअल एयर पुरानी रुकी रहेगी तो उसके अंदर कंटेमिनेशन पैदा होगा, बैक्टीरिया पैदा होगा। तो हमें क्या करना है, वो पुराना एयर निकालना है और नया एयर भरना है। पुराना एयर इतना आसानी से तो निकलेगा नहीं, कोशिश करनी। ठीक है हरीश जी, तैयार? लंबी श्वास भरिए, बुलाइए, लंबा फूंक मारिए, ऐसे फूंकिए जैसे 500 कैंडल बुझानी। आवाज आ रही है मेरे फूकने की? यस सर। हाँ तो फूकिए मन लगा करके 25 बार। जोर से फूकिए, ऐसा फूकिए आपके मोबाइल लैपटॉप हिले। गाल का फूलना जरूरी है, तो बारे की तरह गाल फूलने दी थी ज्योति जी। जारी रखिए, रुकना नहीं है, अभी तो 5 बार हुआ है, 20 बाकी है। गिना था आपने 20 बार? जोर से दम लगा के, बहुत सिंपल सा काम है, फूकना ही तो है, सारे जन्म फूका होता है हमने, फूका कि नहीं महरी जी? एक दो बार फूका है तो जरा ढंग से फूकिए, ठीक से फूकिए, इंजीनियरिंग कॉलेज में फूकने की आदत है।
आंख बंद करिए और अंदरूनी शांति को महसूस करें. फील द इनर पीस. अगर मेरा साथ ठीक से निभा दिया है आप ट्रीट में, तो आपको वो आनंद आएगा जो हिमालय पे आए, वो शांति मिलेगी. पूरे शरीर में हल्की झंझनाहट महसूस. अब प्रश्न उठता है कि लंबी सांस खींचने से और लंबा सांस फूंकने से क्या होगा. तो होगा ये कि आपके शरीर में ऑक्सीजनेशन. जहां ऑक्सीजन वहां फायर. ये तो आप जान ही रहे हैं. ऑक्सीजन इज अ कंबस्टिबल मैटर सब्सटेंस. ऑक्सीजन ज्यादा होगा तो आग पकड़ ले. कार्बन डाइऑक्साइड का स्प्रे कर दिया जाए, आग बुझ जाए. हमारे आपके सबके शरीर के अंदर यौगिक भाषा में कहा जाए तो जठर अग्नि है और मेडिकल भाषा में कहा जाए तो बेसल मेटाबॉलिक रेट. मेटाबॉलिज्म नाम की फायर. मेटाबॉलिज्म उस फायर को कहते हैं जो भी आप खाएं उसको पूरा का पूरा यूज कर लें. किसी का मेटाबॉलिज्म वीक होता है, कमजोर होता है. कमजोर होगा मेटाबॉलिज्म तो जो खाना खाएंगे वो फैट के रूप में कन्वर्ट होकर के शरीर में ठहरा रह जाएगा, रुका हुआ रह जाएगा. किसी का मेटाबॉलिज्म बहुत हाई होता है, तेज होता है. जो खाना खाएंगे वो सारा का सारा यूज अप हो जाएगा और कहीं भी फैट जमेगा नहीं. तो आपको दुबले पतले लोग मिलेंगे. कुछ लोग ऐसे होंगे जो खूब खाना खाएंगे फिर भी दुबले. जाने अनजाने में उन्होंने अपनी मेटाबॉलिज्म को इम्प्रोवाइज किया है, बनाया है, तेज किया है. जिनके शरीर में बेचारों के कुछ शरीर ऐसे होते हैं जो बेचारे एक रोटी खाते हैं वो भी शरीर में रहते हैं. कहते हैं हम तो कुछ खाते ही नहीं फिर भी वजन बढ़ रहा है. हमारा डाइट देख लीजिए आप. और सच में वो बहुत कम खा रहे होते हैं लेकिन शरीर में वजन बढ़ रहा होता है. क्यों? क्योंकि मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं है और मेटाबॉलिज्म ठीक करने का रास्ता आपकी श्वास में छिपा है. आप अगर पूरी श्वास लें तो काम सही है. लंबी गहरी श्वास लें और लंबी गहरी श्वास निकालें तो काम ठीक चल रहा है. लेकिन हम जीवन की आपाधापी में अपने श्वास जैसी कीमती वस्तु को भूल जाते. श्वास इतनी कीमती है, इससे ज्यादा कीमती सामान दुनिया में कोई नहीं. आखिरी वक्त हो कोई आदमी का, डॉक्टर से कहे डॉक्टर साहब आपको करोड़ों रुपए दे सकता हूं मेरी कुछ सांसें बढ़ा दो, तो डॉक्टर के बस में नहीं. कहते हैं कि सांसें गिन के मिली. जो गिन के मिला है उसे धीरे धीरे पूरा खर्च कीजिए. यूं ही गवा देने का क्या मतलब. तो कोशिश करें कि प्रतिदिन अपनी श्वास का एक सेविंग बैंक अकाउंट खोल लीजिए जो बाद में काम आए. पूरा सांस भरिए और पूरा सांस निकालिए. अभ्यास करें पूरा सांस भरने और निकालने का. हाथ को यूं लेके आइए. इनहेल एक्सहेल. आहिस्ता लंबी सांस नाक से लेने का, नाक से निकालने का. निहारिका जी नाक से. हाथों को उपयोग में लाइए. सर मुझे डाउट है
सर जो सांस लंबी सांस है वो दिन भर लेनी है क्या सिर्फ एक आधा घंटा या एक घंटा ऐसे? बहुत सही बात आपने। देखिए पहले जब हम लंबी सांसें लेने का एक घंटे अभ्यास करेंगे तो धीरे धीरे करके इंडक्शन होगा ब्रीथ का हमारे। इंडक्शन उस तरीके से होगा कि फिर आपकी आदत बननी शुरू होगी प्रॉपर, आपको याद रहने लगेगा सांस के बारे में। तो हमें पहले क्या करना है, पहले तो आधे घंटे एक घंटे रोज ब्रीदिंग एक्सरसाइज शुरू करें, धीरे धीरे आपके अंदर इंडक्शन हो जाएगा, ब्रीथ प्रॉपर होने लगेगी। जैसे जैसे हैंड पंप घरों में गांवों में हुआ करता था, कभी कभी पानी नहीं आता था तो उसका मुंह घुमा करके उसमें पानी भर के थोड़ी देर मुंह बंद करके चलाते थे हैंड पंप, फिर पानी आने लगता। वो इंडक्शन ही तो है, खींचने की कोशिश करना है। तो अपने लंग्स को पहले पूरी सांस की आदत दिलाइए, फिर वो आदत पकड़ना चाहिए। तो तैयार, मैं जोर से जब सांस ले रहा हूं तो आवाज आ रही है, आप थोड़ा धीमे भी लेंगे तो चलेगा। ये हाथों का प्रयोग इसलिए कर रहे हैं ताकि आपके छाती ज्यादा ज्यादा फैल सके। पहले का तो जो फोम जैसा लंग है वो एक्सपैंड होगा तो उसमें ज्यादा एयर फिलअप हो जाए, और जब आप स्क्वीज करेंगे झुक करके तो एयर आउट निकलेगी, बाहर निकलेगी, खाली होगा। आंख बंद करें, स्थिर शांत। याद रखिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। बचपन में मैं जब पढ़ाई करता था तो मेरे पड़ोस के घर में कुछ बच्चे पढ़ाई करते, वो बातें करते। मैंने एक दिन पूछा तुम लोग क्या बातें करते, कहा हम लोग पढ़ाई लिखाई। वो पढ़ाई लिखाई करते नहीं थे, उसकी बातें करते रहे। अगर हम मेटाबॉलिक हेल्थ की बातें करते रह जाएं तो प्रैक्टिस ना करें, मजा नहीं आएगा। जितने लोग मेरे साथ अटेंड कर रहे हैं वो अपना कोशिश करें 100% नहीं तो 80% तो दे। लोगों का चेहरा दिख जाता है जो अभ्यास करते नहीं, मेरे साथ मजा नहीं आता, मेरे साथ साथ लगे रहे। अगर आपको इफेक्ट महसूस होगा तो आप इसको आगे कर पाए। मेरी अगली मुलाकात आपसे हो ना हो कौन जाने, लेकिन आज ही कर लेने का। हाथ यूं सामने, इनहेल एक्सहेल। ये हुई ना बात, एक्सहेल। मनिकेत जी अपनी श्वास से आकाश पाताल एक करिए। स्पीड बढ़ाइए,
रूप, आंख बंद करें और पूरे शरीर में फायर अग्नि का कंटेंट महसूस करें, थोड़ी जागृति महसूस करें, आंख बंद कुछ देर एकदम शांत होके ध्यान। अभी तक मैंने आपको ऐसा कोई भी ब्रीदिंग एक्सरसाइज नहीं करवाया जो आम तौर पर प्रचलन में, आम तौर पर जो लोगों के बीच में बिल्कुल प्रचलित एक्सरसाइजेस हैं, पॉपुलर हैं, कन्वेंशनल हैं। किसी से भी पूछिए कि योगा करते हो तो लोग कहेंगे कि हाँ मैं रोज अनुलोम विलोम करता, कपाल भाती करना, ये सब आसमान थोड़ी ऊंचाई के प्राणायाम, थोड़ी हाइट पर जाने के बाद इनिशियल सबसे शुरुआती प्राणायाम ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो है वो तो ये है कि आप पूरी सांस भरें और पूरी सांस निकालें, डीप ब्रीदिंग। अपने लंग्स को पहले पूरा यूज तो कर रहा था ना, एक बार और हाथों को सामने ले, इनहेल एक्सहेल, तीन टाइम्स करिए, 15 बार। मैं देख रहा हूं कितने लोग कर रहे हैं। गहरी सांस खींचिए, ऐसी सांस लीजिए कि बगल के कमरे तक सुनाई दे, थोड़ा गहरा सांस, नाक से जोर लगाना पड़ेगा, फिर से आंख बंद करें और शांत, कुछ देर के लिए डूब जाइए अपने शांत। अगर आपने मेरा साथ जैसे मैंने कहा वैसे निभा लिया है तो पूरे शरीर में आपको हल्का कंपन महसूस, बहुत गहरी बात ना कहते हुए इतना बता सकता हूं कि ये कंपन आपके शरीर के अंदर एक बड़ी अच्छी यौगिक ऊर्जा का नाम होता है जिसका नाम है कुंडलिनी। कुंडलिनी के कुछ अंशों का ये रिपरकशन है जो दिख रहा होता है शरीर के। उसके अलावा ये अभ्यास करते हुए आपका मेटाबॉलिज्म तेज होना, आप सांस ले रहे हैं ना जोर, जब आप जोर से सांस लेते हैं, ऐसी सांस हम कब लेते हैं, ऐसी सांस हम तब लेते हैं जब अचानक से कोई कहे कोई दौड़ा दे, दौड़ने के लिए कह मजबूर कर दे, कुत्ता दौड़ा ले, तो जब आप दौड़ के जाएंगे बहुत दूर तक फिर आप ऐसी सांस लेते हुए पाए जाएंगे। और ऐसी सांस लेने से आपके शरीर में ऑक्सीजनेशन
साथ साथ ऑक्सीडेशन शुरू होगा और वेट लॉस होने लगेगा, शरीर अपना सही आकार पकड़ना शुरू होगा। तो दौड़ना जरूरी नहीं है, दौड़ने से आपकी मसल्स मजबूत होंगी, ऑक्सीजन सप्लाई ब्रीथ से आता है। और सबसे जरूरी बात, सारी ब्रीथ की जो कला है वो श्वास छोड़ने में, श्वास बाहर निकालने में। ध्यान से सोचिए, कोई गायक हो, कोई सिंगर हो जो गाना गाता है, वो सांस भरता है और गाना शुरू करता है, गाने लगेगा, उसके मुंह से श्वास निकल रही होगी और गाना गा रहा होगा, धीरे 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 लय के साथ लंबा गाएगा और जब सांस पूरी खाली हो जाएगी फिर से सांस और फिर से गाने लगेगा। ऐसा ही होता है ना, एक एक सॉन्ग आया था शंकर महादेवन का ब्रेथलेस, जिसमें वो 3 मिनट तक लगातार गाना गाता है बिना सांस अंदर भरे, मौका ही नहीं है सांस भरने का। 3 मिनट तक वो एक सांस में गाता रह गया, पता नहीं कैसे किया उसने, लेकिन लंग कैपेसिटी होगी 3 मिनट तक सांस निकाल सकने की, तभी ना किया। तो हमारे लंग्स में बहुत लंबी कैपेसिटी है श्वास निकाल सकने की और भर सकने की, उसी को एक्टिवेट करना ब्रीदिंग एक्सरसाइज का काम है, और इसको करने से ऑटोमेटिकली हमारा मेटाबॉलिज्म मजबूत होने लगता है। मेटाबॉलिज्म एक केमिकल वर्ड है जिसके 2 भाग हैं, कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म। किसी चीज को जोड़ दे वो एनाबॉलिज्म, किसी चीज को तोड़ दे वो कैटाबॉलिज्म। एनर्जी केमिकल कंपाउंड जोड़ दे या तोड़ दे, ऐसा जो केमिकल रिएक्शन शरीर के अंदर होंगे वही मेटाबॉलिज्म। डायबिटीज एक मेटाबॉलिक डिजीज है, डायबिटीज के पेशेंट आपको मिल जाए। भारत जो है वो डायबिटीज की राजधानी हो गया, हर 5 में से 1 आदमी को डायबिटीज है भारत। विदेश में चले जाइए, आपने जाकर के बताया कि मैं इंडिया से आया हूं, तो लोग पूछेंगे कहीं आपको डायबिटीज तो नहीं है। और डायबिटीज इसलिए हो रहा है क्योंकि हम चेयर पर सिटिंग काम बहुत ज्यादा हो गया है, एक जगह पर बैठ करके घंटों बैठ करके काम करना पड़ता है, ऐसे में हमारा एब्डोमेन और हमारा जो लंग है ये अपने फुल कैपेसिटी से वर्क नहीं करता, और मेटाबॉलिक डिजीज जैसे कि डायबिटीज, मेटाबॉलिक डिजीज जैसे कि हाइपरकोलेस्ट्रॉल, मेटाबॉलिक डिजीज जैसे कि हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर, ये सभी होने लगे। तो हमें जरूरत है, हमें काम तो करना ही पड़ेगा, कुर्सी पर बैठ करके लंबे समय तक काम तो करना ही पड़ेगा, तभी हमारा भी भला है और देश का भला भी है। ऐसे में हमें कोशिश करनी है कि बीच बीच में ब्रेक लें अपने काम में और थोड़ा एनर्जाइज करें स्वयं। जैसे शहद होता है ना, हनी, हनी हनी जो होता है शहद, शहद को एक जगह पे रखे रह जाइए, हिलाइए नहीं, 1 हफ्ते तक न मत हिलाइए, नीचे क्रिस्टलाइजेशन शुरू हो जाएगा। वैसे ही हमारा शरीर है, ब्लड है, सप्लाई हो रहा है, चल रहा है, बैठे रहिए, हिलिए नहीं बिल्कुल भी। तो ऐसे में फैट जो है वो डिपॉजिट एक निश्चित स्थान पर होना शुरू हो जाएगा। उस फैट के डिपॉजिट होने का सबसे बढ़िया स्थान आपका पेट है और आपके हिप्स, क्योंकि यही पर इनका बिल्कुल उपयोग नहीं हो रहा होता बैठ के। कोशिश करनी है कि हम वॉक करें, चले, और दूसरा काम, लोग जिम्नेजियम जा सकते हैं लेकिन उसमें जाने में थकान महसूस, जिम जाइए, 1 दिन जाएंगे, 2 दिन जाएंगे, 3रे दिन मन में आता है कि बोझ हो गया हमारे, तो कोई ऐसी एक्सरसाइज होनी चाहिए जिसको करने में मजा आ जाए, करने के बाद एक किक महसूस हो अंदर से, आनंद आ जाए, वो ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस में है। एक बार फिर से करें, ठीक है, हाथ यूं सामने, ऐसे ऐसे दिन भर में 5-5 मिनट के 2-3 बार आप करते रहें, आप अपने आप को मेंटेन रखेंगे। इसको कहते हैं, आप लोग इंजीनियरिंग कॉलेज के स्टूडेंट है ना, तो इसके लिए सही वर्ड है, दिस इज द इनर इंजीनियरिंग, अपनी इंजीनियरिंग।
खुद का इंजीनियरिंग है, जैसे लेके गाड़ियों को हम जाते हैं सर्विसिंग कराने के लिए, तो मैकेनिक उसको ब्रूम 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 करता है देखने के लिए कि कहाँ कहाँ आवाज सही से चल रही है कि नहीं चल रही है। वैसे ही हमें अपने शरीर के पूरे फंक्शंस को एक बार ठीक से ब्रूम ब्रूम करने की आवश्यकता है। वो ऐसे होगा, हाथ सामने, मैकेनिक कैसे कार को तेज लेकर के जाता है, मौका पड़ने पे खट से ब्रेक लगाता है फिर स्पीड बढ़ाता है। इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को सब पता है ऐसे ही किया जाता है। हर इंजन को एक बार फुल थ्रॉटल में चलाने का चाहिए कि नहीं चाहिए, फुल थ्रॉटल, ताकि देख तो लें कितनी पावर है। तो पावर अपना भी दिखाइए, क्या आपका इंजीनियरिंग इनर इंजीनियरिंग कमजोर हो रहा है? नहीं ना, फिर से एक बार मेरे साथ साथ, हो सकता है कि आज पहले दिन थोड़ा कम कर पाए लेकिन बाद में चल करके इसमें सुधार होने लगे, हो जाएगा कि नहीं? हमारे शरीर के अंदर हीलिंग कैपेसिटी अपने आप से खुद को ठीक करता है। आप एक बार उसको दौड़ा के तो देखिए, आज अगर आपको रनिंग करने को कहा जाए तो धीमे धीमे रनिंग करें, दो दिन के बाद आपकी स्टैमिना बिल्डअप हो जाएगी, तेज होने लगे, और वही तो है अपने बॉडी का ख्याल रखना, अपने मेटाबॉलिज्म का ख्याल। जो हमारी तरह अभी मैं जो सांस ले रहा था, जो ऐसी सांस लेगा उसके शरीर के अंदर बहुत तेज बहाव के साथ रक्त का संचार होगा, ब्लड सप्लाई तेज हो जाएगी। जब तेज ब्लड सप्लाई होगा आपके शरीर के अंदर तो कहीं भी कुछ जमने नहीं पाएगा। सिल्ट कहाँ जमता है? किसी नदी में, गंगा नदी है, गंगा नदी हरिद्वार में कुछ भी नहीं जमता। क्यों नहीं जमता? क्योंकि फोर्स बहुत तेज है। जमना कहाँ शुरू करता है? कलकत्ते में जाकर के, जहां पर फोर्स पानी का इतना कम हो जाता है कि जहां देखिए वहां सैंड के टापू उठ के खड़े दिखाई देंगे। अपने शरीर के अंदर भी आप तेज करिए सांसों को, तो आपके हार्ट में, आपके लंग्स के अंदर कहीं भी कुछ जमने नहीं पाएगा। वो क्या है? वो क्लॉट्स। अगर नहीं जमेगा तो आपका इंजीनियरिंग वर्क सही है, इनर इंजीनियरिंग ठीक है, आपका मैकेनिलाइजेशन, जो मैकेनिक्स है शरीर के अंदर के, वो प्रॉपर है। ये करने की सबको जरूरत। मैं बता रहा था कि सारी कला श्वास बाहर निकालने में है, श्वास बाहर निकालने में सारी आर्ट है। वैसे ही कोई आदमी दौड़ रहा हो, आप रनिंग करने चले जाएं, जॉगिंग करने चले जाएं, ऐसे सांस लेंगे तो कितनी देर तक सांस ले पाएंगे? इतनी तेजी से सांस अगर चलेगी तो बहुत दूर तक आप नहीं दौड़ पाएंगे। मैराथन में दौड़ने वाला जो होता है, पतला दुबला सा आदमी 25 किलोमीटर दौड़ जाता है। मैराथन अभी ओलंपिक्स में होंगे ना, भारत में भी मैराथन होते ही रहते हैं, मुंबई में हाफ मैराथन होती रहती है,
दौड़ने वाले दौड़ते हैं, वो सारी कला उनकी श्वास बाहर निकालने, सांस भर लिया जाता है और फिर धीरे धीरे श्वास निकालते हुए दौड़ते हैं, फिर भर ली जाते हैं। और एक एग्जाम्पल बताता हूँ, तैराकी करते समय जब आप स्विमिंग कर रहे हैं तो सांस भर ली जाते और फिर उसके बाद हाथ चलते जाते हैं, श्वास निकलती जाती है, जब पूरी श्वास निकल जाएगी मुंह उठा करके फिर से आदमी सांस भर लेगा और फिर आगे बढ़ता जाएगा। ऐसे ही स्विमिंग करते हैं कि स्विमिंग अगर करने के लिए सांस सर बाहर निकाल करके तेज तेज सांस लेते रहे कितना देर तक स्विमिंग कर पाए। इस श्वास को बाहर निकालने की कला को यौगिक भाषा में कहते हैं अपने दम को साधना, अपनी श्वास को भर के रोकने की क्षमता को बढ़ाना। चलिए एक बार मेरे साथ में सभी लोग सांस गहरी सांस भरिए और रोक लीजिए, देखिए कितना देर रोक के रखते हैं। जितना लंबा आप श्वास भर के रोक सके उतना बढ़िया आपका प्राण का शक्ति प्राणायाम ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस। प्राणायाम मतलब प्राण मतलब ब्रीथ, आयाम का मतलब होता है लंबा करना, अपनी ब्रीथ को लंबा करना। कैसे पता लगेगा कितना लंबा ब्रीथ है? श्वास भरिए और रोक लीजिए, धीरे धीरे इसके अभ्यास को बढ़ाइए कि आप श्वास भर के रोक सकें लंबे समय तक, और यहाँ से आप अपने मेटाबॉलिज्म को ठीक। तो फिर से याद दिलाता हूँ मेटाबॉलिज्म ठीक करने के लिए क्या क्या करना है। ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस फॉर मेटाबॉलिक हेल्थ में पहला प्रैक्टिस करना है लंबी लंबी सांस खींचना, दूसरा प्रैक्टिस है सांस भरना भी और निकालना भी, तीसरे चौथे प्रैक्टिसेस में हाथों का प्रयोग आ जाएगा, और फिर आखिरी में एक्सहेल प्रॉपरली। और इस तरीके से इन प्रैक्टिसेस को मिला करके हाफ एन आवर अपनी अपनी क्षमता के अनुसार हाफ एन आवर वन आवर की प्रैक्टिस तैयार की जा सकती है और इसको किया जा सकता है। मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग कोशिश करके थोड़ा ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस शुरू कर दें, इसको करने से योग में आपकी रुचि बढ़ जाएगी, योग की तरफ अट्रैक्शन होगा, योगा करना शुरू। अनुलोम विलोम जिस प्राणायाम का नाम मैंने वो दिया था, अनुलोम विलोम इज अ स्लो प्राणायाम, बहुत धीमा है, बहुत समय लेता है। ऐसे हाथ पर हाथ लगा करके धीरे धीरे अनुलोम विलोम करते रहें, 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट तो जाकर के थोड़ा मन एकाग्र होगा। लेकिन उम्मीद है कि अब आपने मेरे साथ ये किया था, इस रफ्तार पर आपने 20-25 बार अगर कर लिया तो तुरंत मन एकाग्र हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा एक जगह। आंख बंद करेंगे तो आपको शांति का एहसास होगा, यू विल फील द थॉटलेस स्टेट ऑफ माइंड। थॉटलेसनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, कोशिश करना है कि मन में अनावश्यक विचार बंद हो, कम हो जाए। यूजुअली हम विचारों से घिरे होते हैं, थॉट से घिरे, या तो पास्ट में होते हैं या फिर
फ्यूचर, प्रेजेंट में बहुत कम समय रहना, ब्रीदिंग प्रैक्टिसेस आपको प्रेजेंट में लेकर। कहते हैं कि अगर आप अपने पास्ट के बारे में सोच रहे हैं तो आप डिप्रेशन की तरफ जा रहे हैं। पास्ट में जो सोचता है बस यही सोचा जा रहा होता, क्या दिन थे वो, उसने मुझे ऐसा कह दिया, उसने मुझे ऐसा कह दिया, उन्होंने ये कर दिया, पास्ट में बस यही सब चलता है। या तो क्या दिन थे वो चल रहा होता है, या फिर किसी के बारे में द्वेषपूर्ण बातें याद आ रही। फ्यूचर इज एंग्जाइटी, भविष्य जो है वो तनाव देता है मन को, क्या होगा, क्या होगा अगर कोरोना की थर्ड वेव आ गई। फ्यूचर इज एंग्जाइटी, बट लाइफ इज प्रेजेंट। कोशिश करना है, अपने आप को चेक करना है कि आप न पास्ट में परेशान हो न फ्यूचर के बारे में परेशान हो, प्रेजेंट अभी, हियर एंड नाउ, अभी यहां इसी वक्त में हमेशा रहने की कोशिश करनी चाहिए। और इसमें ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस आपकी हेल्प आपको थॉटलेस बनाएंगे, आप इस समय हो जाएं यहीं पर अपनी जगह। आज के इस अभ्यास में मुझे आप लोगों को बस इतना ही बताना था। उम्मीद करता हूं कि जो हमने आप लोगों के साथ चर्चा की, जो बातें की, आपने उसको समझ पाया होगा, आपको समझने में हेल्प। बड़े धैर्य से आप लोगों ने सुना, लेकिन मैं चाहता हूं कि अगर किसी को कोई क्वेश्चन हो, कोई प्रश्न हो तो मुझसे। यस पार्टिसिपेंट्स, इज देयर एनीबडी हु इज हैविंग एनी क्वेरी, यू कैन आस्क सर। सर आई हैव अ क्वेरी। My query is like, suppose now you told we should start walking and do pranayam. So whether we should do first walking and then pranayam, or we should do first pranayam and then walking, how should we do? What is the best way or better way? You know? The better way is to first go for walking so that the body gets warm, and thereafter go for breathing exercise. If you are not having enough time, कोशिश ये भी होनी चाहिए कि हम कई बार अपनी सीट से उठें और थोड़ा 5 मिनट के समय चलें फिर बैठें, कि हम अपने काम में इतने कॉन्सेंट्रेट हो जाते हैं, अपने काम की टेंशन में या काम के कुछ बोझ ऐसा होता है कि अपनी सीट से उठ पाना मुश्किल है। ऐसे में अपने शरीर के अंदर कुछ जमने देने से बचा लें, थोड़ा वॉकिंग बीच बीच भी करना चाहिए। कई बार लोग कहते हैं हम सुबह 1 घंटा वॉकिंग करते हैं, फिर भी हमारे हार्ट में जो है ब्लॉकेजेस क्रिएट हो गए हैं, क्या, क्योंकि आपने अपने शरीर को एक बार तो गर्म कर दिया लेकिन बाकी दिन भर ठंडा पड़ा रहे। अपने शरीर के अंदर प्रॉपरली हीट जनरेट करते रहने के लिए दिन भर में कई बार एक्सरसाइजेस, थोड़ा एक्सरसाइजेस करना है तो कई बार कोशिश करें कि लंबी लंबी सांस लें, वॉक करें, और अपने एक्सरसाइज शेड्यूल में पहले वॉक फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइज। और अच्छा होगा कि पहले वॉक, देन अ फ्यू आसनास पोस्चर्स, देयर आफ्टर। थैंक यू सर। आई हैव अ क्वेश्चन सर, डज ऑल दिस ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस इम्प्रूवाइजेस द ब्लड सर्कुलेशन इन आवर बॉडी so that we have bones, and in that bones we have small nerves, okay? Does the blood circulation improvises there also by these breathing exercises? Yes, what happens, there are arteries which have to supply blood, then there are small arteries which have to supply blood, then there are arterioles which have to supply blood. Arterioles are the minimum, smallest pipelines in the body which have to supply blood. They are connected to the venules, then the venous supply, and finally to the heart. So
when we are doing deep breathing exercises, we are trying to regenerate or reconstitute all those जो हमारे शरीर की आर्टरीज हैं, ये जो बंद हो रही थी कहीं कहीं किसी कारण से दबी पड़ी थी, उन सबको खोलने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर अभी एक नया मशीन का आविष्कार किया गया है, मशीन बनाई गई है, जिसका काम है हमारे हार्ट के अंदर ब्लॉकेज जो क्रिएट हो गए हैं उनको रीओपन कर देना। कार्डियक ब्लॉकेज अगर किसी को हो जाता है तो डॉक्टर या तो एंजियोप्लास्टी करते हैं या फिर बाईपास सर्जरी करते हैं। लेकिन हमारे हार्ट को, जब हमारा शरीर बना रहा होता है, ईश्वर जिस तरीके से शरीर बना है, ये बड़ा कमाल का स्ट्रक्चर बना, ये अपने आप को ठीक करने की पूरी व्यवस्था के साथ बना। हम लोग अपने ऊपर थोड़ा जिसको कहते हैं आर्टिफिशियलनेस बहुत लेकर के आ जाते हैं, इसलिए मुश्किल खड़ी होती। हार्ट के अंदर अगर ब्लॉकेज क्रिएट हो गया, बाईपास की नौबत आ गई, तो एक नई मशीन है जिसका काम है आपके शरीर के बड़े बड़े मसल्स को दबाना, बार बार एक रिदम पर दबाना, बैक प्रेशर क्रिएट करना, ताकि ब्लड का प्रेशर जो है वो रिवर्स डायरेक्शन में क्रिएट हो और हार्ट के अंदर जो ब्लॉकेज है उसके अलावा हमारे शरीर में मान लीजिए एक आर्टरी है जो सप्लाई कर रही है हार्ट, लेकिन उसके साथ साथ चार पांच छोटी छोटी आर्टरी भी हार्ट में बनी होती हैं जिनमें ब्लड कभी नहीं जा रहा है। उनको एक्टिवेट कर देने से हमको बाईपास की नौबत नहीं आती। तो ये हार्ट विशेषज्ञ लोगों का मामला है। इस ब्रीदिंग एक्सरसाइज को रिदमिक तरीके से करने से आप अपने हार्ट के अंदर की वो जो बंद आर्टरीज थे उन्हें खोल देते हैं, बंद वेन्यूज थे उन्हें खोल देते हैं, तो आपका हार्ट वापस वैसे ही काम करने लगता है, जिसको कहते हैं नेचुरल बाईपास। तो ये केवल हार्ट के साथ नहीं है, ये किडनी के साथ भी है, ये इंटेस्टाइन के साथ भी है, ये बोन्स के साथ भी है और ये ब्रेन के साथ भी है। तो जहां जहां बंद था काम, वो सब एक बार स्टार्ट कर दिया जाता है प्रॉपर रिदमिक ब्रीदिंग एक्सरसाइज। तो ये बहुत हेल्पफुल है। Thank you, sir. Excuse me, sir. So, sound sleep के लिए कुछ exercise है क्या? Because whatever the work I am doing, you know, daytime. So, I think that in night also I am doing same work. So, I am not getting the sound sleep because of that. Sound sleep के लिए पहले ये देखना जरूरी है कि कोई deficient आपके शरीर में डेफिशिएंसी ऑफ एनी मिनरल तो नहीं हो रहा, क्योंकि कई बार हमारे खाने में हम कुछ चीज़ें कम पहुंचाते हैं, कुछ इंग्रेडिएंट्स कम हो जाने की वजह से भी नींद प्रभावित हो जाती है, जिनमें से एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है जिसका नाम है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बोन्स, नर्व्स एंड स्लीप। साउंड स्लीप, बढ़िया नींद आ जाए, इसके लिए मैग्नीशियम का सही सप्लाई होना जरूरी है। आजकल मैग्नीशियम के बहुत सारे सप्लीमेंट्स बाजार में उपलब्ध हैं, लोग अमेजोन पर या ऑर्डर करके चिलिएटेड मैग्नीशियम मंगा लेते हैं, दैट इज़ ओके, दैट इज़ फाइन। लेकिन अगर आप अच्छी नींद चाहते हैं तो उसके साथ साथ आपको ब्रीथ प्रैक्टिस करनी चाहिए जस्ट बिफोर गोइंग फॉर स्लीप। तो ब्रीथ प्रैक्टिस में कौन सी ब्रीथ हेल्प करेगा? यू शुड ब्लो द एयर आउट लॉन्ग, ब्लोइंग एयर। सो एनीबॉडी वांट्स टू आस्क टू सर आवर स्पीकर डॉक्टर शांतनु मिश्रा रिगार्डिंग दिस इवेंट? सर, आई गॉट वन क्वेश्चन। सर, आउट ऑफ 24 आवर्स कम से कम कितना तो भी वॉक करना चाहिए? आई मीन लाइक हाफ एन आवर, इट माइट बी लाइक मॉर्निंग 15, फिर बीच में ऐसा 15-15 करके, आइडियल कितना एक 24 आवर्स में वॉकिंग होना चाहिए कम से कम? मैडम, ऐसा है कि वॉकिंग के लिए कुछ ऐसा निर्धारित नहीं किया गया अभी तक कि मिनिमम कितना वॉकिंग करना है, फिर भी आई होप हाफ एन आवर मॉर्निंग वॉक एंड हाफ एन आवर इवनिंग वॉक,
इज गोइंग टू बी इनफ, इतना तो होना ही चाहिए। और अगर ऐसा हो रहा है कि हमें मौका केवल मॉर्निंग में है वॉकिंग करने का, शाम को है ही नहीं, तो फिर हमें शाम के समय में कोई और एक लेग्स की एक्सरसाइजेस करने की आवश्यकता है, ताकि ब्लड का फ्लो हमारे लेग्स में जो बन रहा है वो रिवर्ट होकर के हार्ट तक एक बार तो पहुंच जाए फिर, क्योंकि पैर का क्या है, ड्यू टू ग्रेविटी लेग्स में जाकर के पूलिंग ऑफ ब्लड होता है, उसको एक बार फिर से अपने हार्ट तक पंप कराने के लिए हमारी काफ मसल्स की एक्सरसाइज होनी जरूरी है। तो इसमें वॉकिंग बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है, तो शाम के समय में बन सकती है अगर 15 मिनट्स ही सही लेकिन कर लिया जाए। मुझे एक क्वेश्चन है, आई हैव वन क्वेश्चन। आफ्टर द मील इफ आई डू द वॉकिंग, दैट इज गुड फॉर द हेल्थ और इट इज नॉट गुड फॉर द हेल्थ आवर डाइजेस्टिव सिस्टम? आफ्टर मील ऑलवेज गो फॉर वॉकिंग, दिस इज गुड फॉर हेल्थ, दिस इज गुड फॉर मेटाबॉलिक हेल्थ। खास तौर से रात का खाना खाने के बाद अगर आप चल लेते हैं, वॉकिंग कर लेते हैं, कम से कम 1000 स्टेप्स, दैट इज बेस्ट। इससे क्या होता है, पेट के अंदर की जो पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट है, स्टमक के अंदर जो जो इंटेस्टाइन की मूवमेंट है, वो रीस्टोर होती है और आपके खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, दैट इज वेरी गुड फॉर हेल्थ। तो खाना खाने के बाद जब भी खाना खाया आपने, दोपहर में तो नहीं लेकिन रात को जरूर वॉकिंग करना। Never go to bed just after having food. और सोने और खाना खाने के बीच में अगर आइडियली देखा जाए तो कम से कम 2 घंटे का गैप भी होना। So thank you so much, sir, for such a wonderful session. We are glad to have you here today and are surely looking forward for more such a beautiful sessions ahead. Now I would like to welcome our principal, sir, Dr. Bhavesh Patel, a man of wisdom and knowledge. Sir, I request you to say a few words. Yeah, thank you, madam. Unfortunately, I have a network issue, so I will not able to switch on camera. Happy evening to all of you, and special thanks to Dr. Shantanu Mishra. I was attending a session for quite a long time, and I am really very happy and glad that the session was really wonderful and it has helped us a lot. Specifically, there are lot many people who teach, जैसा कहा जाता है कि जीवन जीने की कला, तो सिखाने वाले बहुत लोग हैं, लेकिन आपने जो सिखाया उसके जीवन जीने के पहले सांस चाहिए, जो सबसे ज़्यादा जरूरी है। सांस है तो जीवन है, तो सांस लेने की कला जो आपने सिखाई, वो शायद जब तक सांस है तब तक कोई भी भूल नहीं पाएगा, ऐसा दैट इज़ व्हाट आई एक्सपेक्ट फ्रॉम ऑल ऑफ यू। इट इज़ रियली हेल्प्ड अस टू क्लियर द माइथ इवन, बिकॉज आई मायसेल्फ वाज थिंकिंग कि खाना खाने के बाद में नहीं चलना चाहिए। देयर वर सो मेनी पीपल वर एडवाइजिंग मी दैट डोंट वॉक आफ्टर ईटिंग, बट आई थिंक यू हैव क्लियर्ड लॉट मेनी माइथ्स। एंड द प्रैक्टिकल सेशन दैट आई हैव बीन आई डिड फॉर सम टाइम, दैट हैज़ रियली मेड रियलाइज me of the practical benefit and immediately. So this session is really worthwhile to have it with you, with my staff member and students, and we have learned lot of things from you specifically which will help in this pandemic time, because it is very much needed in this essential time where people are struggling to come up. So it was really worth, and I must thank from the bottom of my heart on behalf of college, staff members, student and management to be here. So it was really thank you indeed, and it is really very difficult to put in all the words that the session has benefited to all the attendees. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you, sir. I'm also very much sorry because I'm also not able to switch on my camera because of bad network here also. So yes, with a note, a fit healthy body, that is the best fashion statement today. I would like to share something about Sir Dr. Shantanu Mishra. I had attended almost 25 to 30 days training under him at Taramati Wellness Center and Yoga Institute in Bidra, Kutch.
एंड आई रियली एंजॉयड दिस डिफरेंट काइंड ऑफ ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस. यू मस्ट ऑल हैव एंजॉयड दिस इवेंट टुडे एंड मस्ट हैव लर्न हाउ ब्रीदिंग, हाउ डू यू ब्रीद एवरी डे, हाउ इट इज इम्पॉर्टेंट टू आर ओवरऑल हेल्थ, द मेंटल हेल्थ एज वेल एज फिजिकल हेल्थ, हाउ इट इम्प्रूवाइज योर मेटाबोलिज्म. So I request all the participants, if you have any query or if you would like to learn these breathing exercises in more practically or in more detail, you can contact Sir Dr. Shantanu Mishra. I will drop his email ID on the chat box. So you all can contact him through mail. You will get to learn many things about breathing exercises, because this 1 hour event, sir, is not enough to learn from you, sir. We really enjoyed this event. Thank you so much, sir, once again. And I have a small token of appreciation here for you, sir. Please accept it with our sincere thanks. Thank you. So, sir, this is a small token of appreciation. So, sir, please accept it. Thank you, madam. Yeah. I would like to proceed with the vote of thanks. I first would like to thank our institute management for giving me a platform to conduct such wonderful event. Big vote of thanks to the principal of our college, Dr. Bhavesh Patel, sir, to permit us to conduct this event today. I would also like to thank head of the IT department and faculty sponsor of ACM, Ms. Swati Nadkarne, to always motivate us to conduct such events. A big thank you to Sir Dr. Shantanu Mishra, speaker of today's event, for sharing his valuable knowledge on yoga with us. I also want to thank Ms. Smita Bansode and Mr. Harish Motekar, faculties of IT department, and my dear volunteers, Ms. Dhyani Chetwa and Nirav Nayak, to help me for smooth conduction of this event. Last but not the least, I also want to thank all our wonderful participants because of whom we have made this event possible. Thank you so much, everyone. Have a great day.